सन 2016 में प्रथम राइफल वुमेन बैच के अटेस्टेशन के साथ असम राइफल्स ने महिला सशक्तिकरण की ओर एक अभूतपूर्व कदम बढ़ाया। आज इस बल में कुल 2247 राइफल वुमेन शामिल हैं, जिनकी कार्यकुशलता एवं दुर्गम परिस्थिति से डटकर सामना करने का अटूट हौसला हम सभी के लिए प्रेरणादायक है। देश हो या विदेश, हमारी राइफल वुमेन ने हर स्तर, हर मंच पर असम राइफल्स को गौरवान्वित किया है। वर्तमान महानिदेशक असम राइफल्स के निर्देश पर वर्ष 2023 में असम राइफल ट्रेनिंग सेंटर एंड स्कूल में 25 राइफल वुमेन का चयन करके महिला पाइप बैंड का गठन किया गया। महीनों के कठोर परिश्रम और अभ्यास के बाद इस पाइप बैंड के सर्वप्रथम प्रस्तुति के आज हम साक्षी हैं।